दोस्तों, राजस्थान ने रेलवे 48 ट्रेनें शुरू करने की तैयारी कर रहा है। इनमें से 32 ट्रेनें जयपुर से होकर गुजरेगी। हालांकि यह कब से शुरू होगी इसकी डेट अभी तय नहीं है। फिलहाल इन ट्रेनों का संचालन कब से होगा अभी डेट तय नहीं है। अधिकांश ट्रेनें वीकली संचालित होंगी, जबकि कई पैसेंजर चालित होती थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र द्वारा राजस्थान को 2.0 तैयारी संकेत दे दिए। इसमें रेल ट्रेनों का संचालन करने के लिए नई तथा एक्सप्रेशन नंबर तैयार कर लिए। हालांकि इन सभी ट्रेनों को फिलहाल एक्सप्रेशन नंबर से ही संचालित किया जाएगा। पश्चिमी रेलवे जयपुर, जोधपुर, अजमेर, बीकानेर और से 45 ट्रेन चलाई जाएगी। इनमें से 32 ट्रेन जयपुर से होकर गुजरेगी तथा अधिकांश ट्रेन वीकली संचालित होगी तथा कुछ ट्रेन रोज संचालित होगी। यहाँ टिकट बिकेगा, वहाँ ट्रेन रुकेगी, आदि स्टेशनों पर ट्रेन रुकेगी। किसी भी ट्रेन में नहीं होगा रिजर्वेशन कोच, सारे रिजर्वेशन कोच होंगे, जनरल टिकट कुछ भी नहीं होगा। देखिए दोस्तों, अगर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं।